Hi, welcome to Big Boss Season 12. So we are back with Season 12 of Big Boss, the much awaited, the most popular, the king of all reality shows, Big Boss Hindi Season 12. Launch was epic, बहुत अच्छा था. Contestants की बात करें, very interesting mix. I think the mix of contestants is getting better since the last couple of years. तो वो एक अच्छी बात है. But one thing what is happening is the celebrity contestants. उसमें we, I guess only time can tell whether they are going to be as good as last season or better or worse. But जहाँ commoners की बात करें, जहाँ जोड़ी की बात करें, this season is really going to be, I think, ruled by the jodis or the commoners who have come into the house. The sisters Saba and Sumi, they seem to be very strong, but they have rubbed people the wrong way within 2 days. काफी कुछ, but लेकिन उन्होंने बहुत study की है, and probably you know they will give so much content to the show, which will ensure that they remain in the show for a long time until and unless you know something drastic happens and they are thrown out. But काफ़ी स्टडी किया, they are all PhD masters of the Big Boss, and I'm sure they have seen each and every episode of 11 season multiple times and then detailed analysis सब कुछ किया है. They have come well prepared. उन्हें अच्छी तरह पता है, दो दिन में उन्होंने दिखला दिया. They have done everything, playing pranks, you know, befriending somebody, the others in the house whom they think are might be slightly weaker and can be easily manipulated, rubbing people the wrong way, dominating, bossing, and of course crying. Sab kuch dikha diya. So they are a strong pair to watch out for, and everyone considered them to be strong until today, jab wo ek chota sa incident ho gaya tha where they really rubbed people the wrong way. Personally, though I know that they are great to the show and they are giving good content, but they are a bit irritating and annoying because they are going overboard. They are going overboard with trying. बहुत ट्राई कर रहे हैं, दैट इज़ वॉट आई थॉट. आई डोंट थिंक दैट दे आर बींग 100% जेन्युइन, मुझे बिल्कुल नहीं लगा. आई समहाउ फेल दैट दे हैव कम फुली प्रिपेयर फॉर बिग बॉस शो एंड वॉट एवर दे आर डूइंग इज फॉर द शो. अनूप जलोटा एंड जसलीन की बात करें, अगेन अ मिसफिट पेयर, बट एटलीस्ट अनूप जलोटा इज़ वेरी ऑनेस्ट इन सेइंग दैट ही इज़ हियर ओनली बिकॉज ऑफ हर, अदरवाइज ही डजंट हैव एनी इंटरेस्ट इन दिस, बट ही इज़ हियर बिकॉज शी वॉन्टेड टू बी हियर. So that way, you know, he gets those brownie points for being honest. Roshmi and Kriti, that is a Vichitra Jodi, because they had come with separate partners and then they were paired. Jabardasti ki Jodi bankar aaye hain through people's votes, wo log outhouse mein the. But when they were in baby outhouse, Roshmi was very strong. You know, she, even when she was cornered and everything, she had a very strong personality. She could, you know, stand her ground. तो शी वॉज रियली ब्रिलियंट, लेकिन यहाँ आकर थोड़ी सहमी गई है. मे बी शी नीज टाइम, मे बी शी इज इन ऑ ऑफ ऑल द पीपल अराउंड हर, शी मस प्रोबेबली शी नीज टाइम, बट देन यू नो शी नीज टू रिमेंबर दैट रेस शुरू हो गई है, पीपल हैव स्टार्टेड स्प्रिंटिंग एंड शी इज स्टिल वंडरिंग वेदर आई शुड स्टार्ट माई जॉगिंग और नॉट. तो शी रियली नीड्स टू पुल अप हर सॉक्स. कृति ही इज एट होम इन बिग बॉस हाउस, दैट्स ऑल आई कैन से. सेलिब्रिटीज़ की बात करें तो दीपिका, शी रिमाइंडेड मी ऑफ श्वेता तिवारी. आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू एग्री, लेकिन मुझे आज बिल्कुल श्वेता तिवारी की झलक दिखी उसमें. द वे शी वॉज ट्राइंग टू बी पीस मेकर एंड ऑल्सो द वे शी वॉज ट्राइंग टू पुट हर फुट डाउन एंड से आई एम नॉट आंसरेबल टू यू, मुझे नहीं लगता मुझे तुम्हें जवाब देना चाहिए इस वक्त, आई एम नॉट गोइंग टू गिव, एंड विच वॉज अ राइट थिंग टू डू. करणवीर सीम टू बी हितेन तेजवानी फ्रॉम बिग बॉस 11. उन्होंने शायद हितेन से काफ़ी इंस्पिरेशन लिए है या काफ़ी टिप्स लिए है, बिकॉज अब तक तो वो हितेन तेजवानी ही लगे मुझे इस सीज़न में, ये दो दिन में. द पर्सन एमंग द सेलिब्रिटीज हु केम आउट एज एब्सोल्युटली रियल एंड ट्रू टू कैरेक्टर ऑफ वॉट एवर वी नो ऑफ हिम वॉज श्रीशांत. दैट एरोगेंट, दैट एटीट्यूड, सब कुछ आ गया एंड इट वॉज श्रीशांत, श्रीशांत, श्रीशांत ऑल द वे इन टूडेज एपिसोड. कल के एपिसोड में तो पूरा दीपक ने छा लिया था, मतलब अपनी बेवकूफ़ी वाली बातें कहो या
trying to be innocent. Now, the reason I'm saying trying to be innocent, because Deepak is, I won't say he's a commoner. He's been exposed to the Bollywood industries. He's done playback singing for 3 movies with reputed directors in movies that has won international acclaim. He's done lot of TV interviews and he's done lot of shows. तो अगर वो ये कहे कि उसे ये जकुची है, इसे जकुची कहते हैं, अगर स्विमिंग पूल है तो इसकी क्या ज़रूरत है, दैट सीम टू बी वेरी वेरी फेक. लेकिन ही हैड हिज एंटायर एपिसोड यस्टरडे, लेकिन आज श्रीशांत टुक ओवर. स्मार्ट श्रीशांत, प्रोबेबली ही रियलाइज कि इन पे छोड़ देंगे तो बस हमारा पत्ता कट जाएगा. इट्स बेटर दैट आई एटलीस्ट शो हु आई एम. येस, ही एक्सपेक्ट्स दैट पीपल गिव हिम दैट यू नो दैट रिस्पेक्ट दैट ही थिंक्स ही डिजर्व्स. प्रोबेबली येस, प्रोबेबली नॉट, दैट्स डिबेटेबल एंड लेट्स नॉट गेट इन टू दैट. एंड ही वॉज वेरी पिस्ड ऑफ विद दिस खान सिस्टर्स, दैट्स वॉट आई वुड से. क्वाइट इरिटेटिंग, एनोइंग, जो भी हो, बट यहाँ पे तलवार म्यान से निकल चुकी है दोनों तरफ से. Towards the end of the episode, we saw that Sreesanth is so pissed off that he wants to quit the show. Only time will tell, or tomorrow's episode, we will know what happens, whether it is all again part of the prank that he says, I'm going to play a prank of them. If they think they are the only ones who can play a prank, I'll show them what a prank is. ये उन्होंने स्टार्टिंग में कहा था दिन के, यू नो, अराउंड द आफ्टरनून. और वो करण को बोला भी कि मैंने तुमको दोपहर को ही बताया था कि मैं भी प्रैंक करने वाला हूँ इन पर. बट वेदर दैट प्रैंक हैज़ एक्सटेंडेड टू हिम थ्रेटनिंग टू क्विट द शो और वेदर ही जेन्युइनली इज पिस्ड ऑफ, ये कल ही पता चलेगा कि क्या हो रहा है. 2 दिन में ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, यही हुआ, टास्क रद्द कर दिया गया थैंक्स टू श्रीशांत एंड सौरभ एंड शिवाशीष. Because he had challenged them. I mean, सबसे बड़ी बेवकूफ़ी लगी, जाता है, बजर दबाता है, he chooses his opponent जोड़ी, फिर जाके उन बैठ के बोलता है 48 hours you have not interacted with them, so I don't know, I don't have anything to say. लड़ी बजर जाके दबाया ही क्यों, चुपचाप बैठना, कोई और जाके बजाता था, there were so many others, ज़रूरत क्या थी. And वो दो सौरभ एंड शिवाशीष, शिवाशीष तो आई होप ही स्टेज फॉर सम मोर टाइम. ही इज द इडियट इन दिस सीजन्स एपिसोड, आई मीन दिस सीजन सो फार, ये 2 दिन में बड़ा बेवकूफ लग रहा था मुझे, बट देखते हैं. एंड सौरभ बहुत, आई मीन ही इज ट्राइंग टू बी वेरी कंट्रोल्ड वहाँ पे, नहीं हमें किसी के बारे में बुरा नहीं बोलना चाहिए, जो बोलना है पॉजिटिव बोलना चाहिए एंड ऑल दैट. देखते हैं आगे आगे क्या होता है. आई एम श्योर द स्पार्क्स हैव बिगन टू फ्लाई बिकॉज द कॉमनर्स हैव कम प्रिपेयर्ड एंड सेलिब्रिटीज आज नहीं तो कल उन्हें भी खेलना पड़ेगा. अब टास्क तो रद्द कर दिया, कौन कैप्टन बनेगा, कैसे कैप्टनसी डिसाइड करेंगे, नॉमिनेशन कब होगा, इट विल बी इंटरेस्टिंग टू सी. आई एम, यू नो, पर्सनली आई हैव ऑलवेज एंजॉयड द फर्स्ट वीक नॉमिनेशन बिकॉज you start nominating people without knowing whom they are, so it's all a question of first impression, so it'll be very interesting. But yahan pe 2 din nikal chuke hain, abhi tak kuch nomination hua nahi hai, so let's see what happens. Where are they going to scrap nominations for the first week, because you know we'll be through to the midweek now, aur agar nahi ho raha hai that'll not be fair to the viewers, right? Voting चालू करो भाई, वी वॉन्ट टू वोट फॉर अ फेवरेट कंटेस्टेंट, बट हु इज़ आर फेवरेट राइट नाउ टू अर्ली टू सी, लेट्स सी, टाइम विल टेल. कल का एपिसोड देखते हैं कि श्रीशांत क्या करता है और बिग बॉस और कुछ टास्क देते हैं कि आगे क्या हो रहा है, और ये सबा और सुमी हाउ डू दे रिएक्ट टू द रेस्ट ऑफ द हाउस हु आर नॉट हैप्पी विद देम. थैंक यू, कीप वॉचिंग एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब.